अगर AK-47 से इन विशाल जानवरों पर गोली चलाई जाए तो क्या उनकी मोटी चमड़ी उन्हें बचा पाएगी? नंबर 3, हिपोपोटामस। इसकी त्वचा कई सेंटीमीटर मोटी होती है और इसे चोटों से बचाने में मदद करती है, लेकिन AK-47 की गोली इसकी चमड़ी को भी भेद सकती है। नंबर 2, गैंडा। गैंडे की मोटी और मजबूत त्वचा उसे प्रकृति के सबसे कठोर जानवरों में शामिल करती है, फिर भी ये बुलेट प्रूफ नहीं है। और नंबर 1, हाथी। विशाल शरीर और मोटी त्वचा के बावजूद हाथी भी AK-47 की गोली से सुरक्षित नहीं है, खासकर अगर गोली किसी महत्वपूर्ण अंग तक पहुंच जाए।